हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग। आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो अभी मैं आज आई थी वीडियोस बनाने के लिए और बहुत मुश्किल से मैंने एक ही वीडियो बनाई है। टेक्सचर भी एक ही रेडी था, तो जो है ना वो मतलब मैंने सोचा कि मैं जल्दी थोड़े बहुत और काम कर लूँगी, साथ में लॉन्ग व्लॉग बना लूँगी। लेकिन हुआ कुछ ऐसे कि बस आज जो रात थी तो आज इतना कोई ख़ास काम नहीं हो सका। ठीक है, तो अभी मैंने सोचा कि मैं ना एक छोटा सा व्लॉग बना लेती हूँ। स्टार्ट मुझे कहाँ से करना चाहिए, ये मैं स्टार्ट जो है ना वो थोड़ा सा यहाँ से कर लेती हूँ और उसके बाद देखेंगे कि हमें यहाँ से करती हूँ। ठीक है, तो मैंने सोचा कि मैं ना थोड़ा सा स्क्रैपिंग वाला व्लॉग बना लूँ। ये देखें, अब मैं माइक को उधर कर लेती हूँ क्योंकि काफ़ी लोगों को अच्छी लगी थी, तो आज मैंने सोचा कि मैं ये ट्राई करूँ।